शाम को 6-7 बजे आएगा। हमारी बॉडी की मांग दोनों हाथ ऐसे कर लो, पीछे लॉक कर लो इस तरह से। तो दोनों पैर में तनाव होता है खिंचाव। लेकिन मैं उसको मेरी गलती है टॉर्चर करता कुछ ज़्यादा खिंचाव वगैरह हो तो होता है। इतना ठीक है, यहाँ दर्द हो रहा है, ठीक है। बस लाओ वापिस धीरे धीरे। हाँ, इस तरह से ये एक्सरसाइज आपको डेली रिपीट करनी है। कितना भी ऑपरेशन हो गया ये हम इससे ना जितनी भी स्टिफनेस आ रही है ना स्पाइन में वो यूटिलाइज हो जाएगी। अब इस तरफ